हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? मैं हूं वजाहत और आज एक इशू मैं फेस कर रहा हूं। इशू कह लें या एक आवाज़ है जो मुझे इस सुजुकी कल्टस के सस्पेंशन में से आ रही है। और यकीन माने मुझे ये वाला जो क्वेश्चन है कि हमारी सुजुकी कल्टस में से आवाज़ आ रही है, इतनी बार मैंने सुना है, इतनी बार सुना है। और कमेंट्स में भी कई लोगों ने मुझे कहा है कि आवाज़ आती है हमारी गाड़ी में से, फ्रंट सस्पेंशन में से या पिछलों में से। तो पहले मुझे नहीं आई, तो अभी तकरीबन 850 किलोमीटर चली है। तो अब जो है वो आवाज़ मैं सुन सकता हूँ, वो आवाज़ वो आने लग गई है। सही है। सो वो आवाज़ मैं आपको सुना देता हूँ ऐसे। तो गाड़ी जब चलती है तो आवाज़ यहाँ से पिछले जो हैं सस्पेंशन उनमें से आती है। अगर आप लोग सुने तो और से तो आप लोगों को आवाज़ आएगी। तो ये आप लोगों को एक आवाज़ आ रही है, कड़क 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 इस तरह से आवाज़ आती है। तो ये आ रही आवाज़ सस्पेंशन में से। और अगलों में से भी आ रही होगी या नहीं आ रही, लेकिन अभी फ़िलहाल जो है मुझे पिछलों से ही आवाज़ आ रही है। सो इस तरह की आवाज़ आने लग गई है। और अच्छा, इसका हल जो है कुछ लोगों ने बताया कि हम जो है सुजुकी के पास गए हैं, तो उनसे कहा है कि इस तरह से आवाज़ आ रही है। तो उन्होंने क्या किया है कि WD-40 जो है उसका स्प्रे किया है और कहा है कि अब आवाज़ नहीं आएगी। सो मैं भी वही करता हूँ। तो इसमें देखता हूँ कि WD-40 का थोड़ा स्प्रे करता हूँ तो शायद आवाज़ ना आए। लेकिन अजीब सी बात है यार, मतलब ये हालात हैं इस गाड़ी के। और कहते हैं कि इसके पीछे ना पड़ो। मैं तो इसको पीछे क्या ना पड़ो, मैं तो इसको सही करके आप लोगों को बताऊंगा कि इसके हालात क्या हैं। ये जो चीज़ है सामने है यार, इसमें और छुपाने वाली चीज़ ही नहीं है। ये इतनी बुरी क्वालिटी है ना, मतलब सीरियसली यार। और ये सच बताऊं तो ये इतने मुझे क्वेश्चन आ चुके हैं, इंस्टाग्राम पे भी कई लोगों ने मुझे सरका। अभी भी आप लोगों ने में से कोई दो देख रहे होंगे जिनको मसला फेस आया ना, प्लीज़ नीचे कमेंट्स करें। और कमेंट्स करें कि आपके साथ क्या मसला आ रहा है और कैसे आप लोगों ने उसको रिजॉल्व किया। ताकि जो है ना बाकी जो लोग हैं ना उनके जहन में भी आए कि ये मसला फेस होगा और उसका क्या हल हो सकता है। ये चीज़ है। अभी फ्रंट में से भी थोड़ी थोड़ी आती है, हल्की सी कड़क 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 की आवाज़ आती है। जो अभी फ़िलहाल आना बंद हो गया है, लेकिन कभी आना शुरू हो जाती है, कभी नहीं आती। अब दोबारा मैं कोशिश करता हूँ कि थोड़ी सी आवाज़ के लिए थोड़ा सा गाड़ी को हिलाता हूँ। तो ये थी थोड़ी सी प्रॉब्लम जो फेस हो रही थी मुझे। अभी मैं जो है WD-40 का स्प्रे थोड़ा सा करता हूँ इस पर। ये रहा WD-40 स्प्रे। मैं देखना है कि करना कहाँ पे है, क्योंकि एग्जैक्ट मुझे चीज़ मालूम नहीं हो रही कि कहाँ से आ रही है। यहाँ से आ रही है या नीचे कहीं से आ रही है, इस जगह से नीचे से ही आ रही है मोस्ट प्रॉब्ली। तो वहाँ पे अभी मैं फ़िलहाल ख़ुद तो स्प्रे नहीं कर पा रहा, पर मैं सोच रहा हूँ फिर ये जो है फर्स्ट सर्विस पे जब जाऊँगा तो उनसे ही करवाऊँगा, क्योंकि वो नीचे से सही करके स्प्रे कर लेंगे। तो मेरे लिए भी ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। तो होने वाली फ़र्स्ट सर्विस इंशाल्लाह 100 किलोमीटर ही रह गया टोटल। तो बस उसके बाद जो है सर्विस कराते हैं, तो ये चीज़ उनको मैं बताऊंगा ऑब्वियसली। तो देखते हैं क्या इशू है, कैसे रिजॉल्व होगा। बहरहाल ये थी वीडियो, छोटी सी वीडियो थी। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं, और इस तरह का कोई प्रॉब्लम आया तो मुझे बता सकते हैं नीचे कमेंट्स में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।